हाँ जी तो दोस्तों ये दसदा मैं तुहानू सब तो बड़ा वाटरफॉल मणिमहेश वाले रस्ते तो दंछो इस टाइम अहाँ पहुँची चुके हो कहें दंछो जड़ा रस्ता है वो साइड में इतना बड़ा वाटरफॉल है तो ये देखो तो हाँ नज़ारा पूरे वाटरफॉल का कितना सोहना नज़ारा जी वाटरफॉल का देखा जी दुद्धे हाइया चलिया पानी पूरा कन्नै इसकी स्टीम उड़ी के कितनी दूर तक जा रही है ये नज़ारा जी वाटरफॉल दंछो का कन्नै कौन कौन मणिमहेश आया कन जिन्हें दिखा सा कमेंट करने हो कन हर हर महादेव जरूर लिखने हो बहुत ही सोहना नज़ारा जी जय भोलेनाथ।